भोलू बंदर की मस्ती। एक छोटा सा जंगल था जहाँ चारों तरफ हरे भरे पेड़ पौधे और रंग बिरंगे फूल खिले थे। जंगल के हर कोने में रंग बिरंगे परिंदे चहक रहे होते और नदी के किनारे के पत्थरों पर छोटे छोटे जानवर अपनी अपनी मस्ती में लगे रहते। इस जंगल में सबसे ज्यादा शरारती और प्यारा जानवर था भोलू बंदर। भोलू बंदर का रंग गुलाबी और पीला मिला हुआ था और उसकी आंखें हमेशा चमकती रहती थीं, जैसे उसके दिमाग में हमेशा कोई नई शरारत चल रही हो। जंगल के सब जानवर उसे प्यार से पूछते, भोलू बंदर, तू फिर क्या शैतानी कर रहा है आज? भोलू बस चीख कर कहता, आज तो सबसे बड़ी मस्ती करनी है। एक दिन भोलू ने सोचा कि जंगल के सब जानवरों को एक साथ हंसाने का प्लान बनाएगा। उसने अपना शरारती दिमाग घुमाया और तय किया कि वो एक मज़ेदार प्रैंक प्रतियोगिता रखेगा जिसमें जंगल के सब जानवर हिस्सा लेंगे। सबसे पहले भोलू ने अपने बेस्ट फ्रेंड चिंटू चूहा को बुलाया। चिंटू छोटा सा पर बहुत चालाक चूहा था। भोलू ने चिंटू से कहा, चिंटू, हम सब जानवरों के लिए एक ऐसा खेल बनाएंगे जहां हर कोई हंसे और मजे करे। चिंटू ने खुशी खुशी हाँ कहा। भोलू, तेरी हर मस्ती का जवाब नहीं। भोलू और चिंटू ने जंगल के बीचों बीच एक बड़ा सा घास का मैदान बनाया और तय किया कि हर जानवर को एक मज़ेदार काम पूरा करना होगा। पहला जानवर जो आया वो था मोती हाथी, जो हमेशा अपने आकार की वजह से थोड़ा अनाड़ी लगता था। भोलू ने मोती हाथी के लिए टास्क दिया, हाथी भाई, तुम्हें अपनी लंबी सूंड की मदद से एक गुब्बारा ऊपर लगाना है बिना हाथ लगाए। मोती हाथी ने शुरू किया और अपनी लंबी सूंड से गुब्बारे को छूने की कोशिश की, लेकिन जैसे ही उसने गुब्बारे को छुआ वो फट गया और सब जानवर जोर जोर से हंस पड़े। भोलू की शरारती खुशी का ठिकाना नहीं था। अगला टास्क था चिंकी छिपकली का। चिंकी को बोला गया कि वो एक पतली डाली पर चलकर एक पत्ते का मुकुट बनाए। चिंकी ने अपनी चतुराई दिखाई और पतली डाली पर सही संतुलन बनाकर पत्ते का मुकुट पूरा कर दिया। सबने तालियां बजाईं पर भोलू ने चीख कर बोला, अब असली मस्ती शुरू होती है। भोलू ने सोचा कि जंगल के सबसे ज्यादा मजेदार जानवर टिल्लू तितली को शरारत करनी चाहिए। टिल्लू हमेशा चमकीले और रंगीन पंखों के साथ उड़ती थी और थोड़ी शर्मीली थी। भोलू ने टिल्लू के लिए एक गुब्बारा पकड़ने का खेल बनाया। जैसे ही टिल्लू गुब्बारे को पकड़ने की कोशिश करती, भोलू ने गुब्बारे की डोरी चुपके से खींच दी और टिल्लू उड़ते उड़ते घास पर गिर गई। सब जानवर हंसते हंसते लोटपोट हो गए और टिल्लू थोड़ी शर्मिंदा हुई, पर फिर भी अपनी हंसी नहीं रोक पाई। भोलू की शरारत का स्तर अब और बढ़ गया। उसने तय किया कि अब वो जंगल के सबसे गंभीर जानवर शेर सिंघम के साथ मस्ती करेगा। शेर हमेशा गंभीर रहता और जंगल में सब उससे डरते थे, लेकिन भोलू का प्लान था कि शेर के गंभीर स्वभाव को तोड़ा जाए। भोलू ने शेर को बोला, शेर भाई, आज हम सब जंगल के लिए एक डांस प्रतियोगिता रखेंगे। तुम्हारे मूव सबको प्रभावित करेंगे। शेर थोड़ा हिचकिचाया, लेकिन भोलू की चीख और चिंटू के प्रोत्साहन के आगे उसे भी डांस करना पड़ा। जैसे ही शेर ने अपना पहला कदम लिया, भोलू ने चुपके से केले के टुकड़े शेर के सामने लुढ़का दिए। शेर ने कदम रखते ही उन टुकड़ों को मार दिया और वो सीधे पत्तों के ऊपर गिर गए। सब जानवर जोर जोर से हंस पड़े। शेर भी हंसने लगा और बोला, भोलू, तू तो सच में जंगल का सबसे शरारती बंदर है। फिर भोलू ने तय किया कि नदी के किनारे भी शरारत करनी चाहिए। उसने सब जानवरों को बुलाकर बोला, चलो सब लोग नदी के किनारे एक मज़ेदार खजाने की खोज करते हैं। सब जानवर उत्साहित हो गए। भोलू ने चुपके से छोटे छोटे पानी के गुब्बारों को झाड़ियों के अंदर छिपा दिया। जैसे ही कोई गुब्बारे को ढूंढता वो फट जाता और थोड़ा पानी सब पर छिड़क जाता। चिंटू और भोलू नदी के किनारे से चिल्लाकर हंस रहे थे। जंगल के सब जानवर पहले तो थोड़ा गुस्सा हुए, लेकिन फिर उन्होंने महसूस किया कि भोलू की मस्ती उनके दिन को कितना मनोरंजक बना रही है। सब मिलकर नाचने लगे, हंसने लगे और मस्ती का मजा लेने लगे। अब भोलू ने एक और विचार सोचा, जंगल का टैलेंट शो। सब जानवर अपना अपना हुनर दिखाएंगे। मोती हाथी ने गुब्बारे का करतब दिखाया, चिंकी छिपकली ने पत्ते का मुकुट बनाने का करतब दिखाया, टिल्लू तितली ने हवा में कलाबाजी दिखाई और शेर ने मज़ेदार डांस के तरीके दिखाए। भोलू ने अंतिम राउंड में अपनी शरारत दिखाई। उसने एक बहुत बड़ा केले के छिलके वाला स्लाइड बनाया और सबको उस पर फिसलने को बोला। जंगल का हर जानवर, छोटा हो या बड़ा, सब उस छिलके वाले स्लाइड पर फिसलकर जोर जोर से हंसने लगे। दिन के अंत में भोलू ने सबको बुलाकर बोला, देखा मस्ती का स्तर कितना ऊंचा हो सकता है। जंगल के हर कोने में हम हंसकर जी सकते हैं, बस थोड़ी शरारत और रचनात्मकता चाहिए। सब जानवरों ने तालियां बजाईं और भोलू को जंगल का सबसे मस्ती वाला बंदर घोषित किया।
रात को जब चांदनी ने जंगल को रोशन किया, सब जानवर अपने अपने घर की तरफ जा रहे थे, लेकिन भोलू ने सोचा कल और भी ज्यादा शरारत करेंगे। और उसके चेहरे पर एक शरारती मुस्कान थी जो बता रही थी कि भोलू बंदर की मस्ती कभी खत्म नहीं होने वाली। इस तरह भोलू बंदर की मस्ती ने जंगल के सब जानवरों को एक दिन के लिए यादगार हंसी और खुशी दे दी। जंगल के हर कोने में अब भोलू की शरारत की कहानियां गूंजती रहती थीं और भोलू हमेशा नई मस्ती और नई शरारतों के लिए तैयार रहता था, क्योंकि जंगल में हंसना और मस्ती करना उसका सबसे पसंदीदा काम था।